सीटी जैसी आवाज़ आ रही है डॉक्टर साहब, मुझे अस्थमा हो गया है क्या? गलत। ये सिर्फ अस्थमा कह देना गलत है। याद रखिए, विजिंग एक साउंड है, ना कि डायग्नोसिस। अस्थमा के अलावा भी विजिंग हो सकती है, जैसे सीओपीडी, कार्डियक अस्थमा, सीवियर चेस्ट इन्फेक्शन फ्रॉम बॉडी इनहेलेशन, एलर्जी, एयर पोल्यूशन या केमिकल एक्सपोजर। तो सिर्फ इन्हेलर दे देना या सिर्फ अस्थमा कह देना गलत है। कभी कभी गलत डायग्नोसिस, गलत इलाज हो सकता है। अगर विजिंग के साथ साथ रात में दम घुट रहा हो, बैठे बैठे आपको सांस आ रही हो, चेस्ट पेन हो, पैरों में स्वेलिंग हो, तो ये सिर्फ अस्थमा नहीं, आपके लंग्स की एक इमरजेंसी है। तो आप अपने चेस्ट वाले डॉक्टर को दिखाएं। थैंक यू, धन्यवाद।